मात्र 5 रुपए में मैंने बनाई है इतनी सारे पापड़ और इसे बनाने में मुझे लगे हैं मात्र 15 मिनट। और देखिए ये कितनी क्रिस्पी एंड क्रंची बनी है। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कप मैदा, 2 कप पानी। इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, फिर इसे छान लेंगे और वापस 1 कप पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर पैन में डालेंगे 5 कप पानी और जो हमने घोल तैयार किया था वो भी इसमें डाल देंगे और इसे कंटिन्यूअसली मिक्स करते हुए हम इसे पका लेंगे 10 से 15 मिनट के लिए। साथ ही इसमें डाल देंगे नमक और चिली फ्लेक्स। उसके बाद इसे ठंडा कर लेंगे और प्लास्टिक शीट में अच्छे से तेल लगा देंगे और पापड़ को फैला देंगे और 1 दिन धूप में इसे सुखाएंगे। उसके बाद इसे हम फ्राई करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे और इसे आप आराम से महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो। एंड एंजॉय।